सर्दी खांसी ने बच्चों को परेशान कर दिया है। ये 3 नुस्खे कमाल के हैं। 2 चम्मच अजवाइन भूनो, कपड़े में लपेट के पोटली बना लो। इसको हाथ पे लगा के देखो, ज्यादा गर्म ना हो। इससे बच्चे की छाती और पीठ पे सेक करो। 1 कप पानी में 5-7 तुलसी पत्ते, आधा चम्मच कूट के अदरक डाल दो। आधा रह जाए तब तक उबालो और ठंडा करके छान लो। इस मुलट्ठी का पाउडर बना लो। आधी चम्मच से कम मुलट्ठी पाउडर में 1 चम्मच शहद मिला लो। ये 3 साल के ऊपर के बच्चों के लिए है। ज्यादा डिटेल चाहिए तो कैप्शन में सब लिखा है।